हेलो गाइस, नमस्कार। तो कैसे हैं आप लोग भाई। आज हम निकल रहे हैं ऑफिस के लिए और रास्ते में जो भी फैमिली मिलेगी, गरीब जो भी फैमिली मिलेगी, उसको हम लोग जो है 2 प्लेट जो है यहाँ से अंकल के यहाँ से कचौड़ी गरम गरम पैक करवा रहे हैं। और जो भी रास्ते में फैमिली मिलेगी उसको हम खिलाने का काम करेंगे। 35 साल करीब। 35 साल करीब पुरानी दुकान है और कचौड़ी सब्जी जो है एक नंबर के अंकल बनाते हैं। मैंने कई बार यहाँ पे खाया है और आज हम जो है इसी कचौड़ी सब्जी को किसी को खिलाने का काम करेंगे। तो हेलो गाइस, तो मैंने खाना देते समय वीडियो बनाना उचित नहीं समझा। ये सामने बैठे हैं, इन्हीं को मैंने खाना दिया है और ये खा लेंगे। मैंने उचित नहीं समझा, मुझे शर्म भी आ रही थी कि इन लोगों का वीडियो बनाना ठीक नहीं है, लेकिन हमने फाइनली खाना दे दिया इस फैमिली को और ये खाएगी।